हाँ, धीरे धीरे। और कोशिश करो हैंडल मोड़ सको आप, क्योंकि जगह कई बार कम भी होती है ना, हमारे पास इतनी जगह ही नहीं मिलेगी आपको। हाँ हाँ, फिर कम कर लो इसको, हल्का से बढ़ा के ना, जैसे ही आगे बढ़े तुरंत कम कर लिया करो, ताकि ये और भागे ना पाए आगे। हाँ चलो ठीक है। अब वेरी गुड। बस अब सामने देखो और सीधा निकल जाओ वापस ट्रैक।